आपकी बोया M1 माइक में बहुत ज़्यादा नॉइज़ की प्रॉब्लम आ रही है, सो गाइस कोई नहीं, आज के इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि अपनी बोया M1 माइक की नॉइज़ को कैसे रिमूव कर सकते हैं। सो गाइस आप में से बहुत सारे लोग हैं जो बोया M1 माइक यूज करते हैं, सो उसमें बहुत ज़्यादा नॉइज़ की प्रॉब्लम आ रही है। सो गाइस कोई नहीं, आज के इस वीडियो में बताऊंगा कि अपने बोया M1 माइक की नॉइज़ कैसे रिमूव करते हैं। सो गाइस मैं भी बोया M1 माइक यूज करता हूँ, सो मेरे में भी बहुत ज़्यादा नॉइज़ की प्रॉब्लम आ रही थी। सो गाइस इसे मैंने अमेजोन से परचेज किया था, सो अप्रॉक्स 750 का पड़ा था। सो गाइस इसमें भी बहुत ज़्यादा नॉइज़ की प्रॉब्लम आ रही है। सो गाइस इसे मैंने सही करके यूज़ करता हूँ। सो गाइस इसमें आवाज़ अब सही आती है। सो गाइस यदि आप भी कुछ ऐसी सेटिंग कर यदि आप भी इस तरह कुछ सेटिंग कर लें तो आपके बोया M1 माइक की नॉइज़ रिमूव हो जाएगी। सो गाइस कोई नहीं, आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि अपने बोया M1 माइक की नॉइज़ कैसे रिमूव करते हैं। सो गाइस मेरे बोया M1 माइक में बहुत ज़्यादा नॉइज़ की प्रॉब्लम आ रही थी, तो मैंने इसी तरीके से इसको सही किया। सो गाइस सबसे पहले तो आपको जरूरत होगी ओपन कैमरा की। ओके, सो ओपन कैमरा में कुछ ऐसी सेटिंग है, उसको मैं आपको बताऊंगा कि कैसे उसमें और कुछ सेटिंग करके आप अपनी। सो गाइस एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, सो आप चैनल पर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, वीडियो को एंड तक देखिएगा। सो ओके गाइस मैं इस तरह की वीडियो के साथ आपके साथ नेक्स्ट टाइम मिलता रहूँगा। सो ओके गाइस चलते हैं मोबाइल की स्क्रीन पे। सो ओके गाइस सबसे पहले तो चलेंगे यहाँ पे प्ले स्टोर को ओपन करेंगे। ओके, इस तरह प्ले स्टोर को ओपन करने के बाद सो आपको मैं बता दूँ यहाँ पे जैसे यहाँ पे सर्च करेंगे ओपन कैमरा। ओके, यहाँ से इंस्टॉल कर लेंगे। ओके, सो गाइस इस तरह पहले ओपन कैमरा इंस्टॉल हो रहा है। सो ओके गाइस जैसे इंस्टॉल हो गया। ओके, इंस्टॉल होने के बाद यहाँ पे इस तरह कट कर लेंगे। ओके, सो इस तरह यहाँ पे ओपन कैमरा, तो यहाँ पे देखिए ओपन कैमरा को ओपन कर लेंगे। ओके, सो यहाँ पे ओनली दिस टाइप पे कर लेंगे। ओके, यहाँ पे ओके कर लेंगे। सो गाइस सबसे पहले आपको क्या करना है, यहाँ पे जैसे देख सकते हैं वीडियो वाले पे सेलेक्ट करना है। ओके, इस पर सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे सेटिंग पे क्लिक करना है आपको। फिर यहाँ पे लिखा है वीडियो सेटिंग, इस पर क्लिक करेंगे। ओके, सो यहाँ पे लिखा है ऑडियो सोर्स, इस पर क्लिक करके जैसे यहाँ पे लिखा है ना एक्सटर्नल माइक, जैसे यहाँ पे लिखा है एक्सटर्नल माइक, यहाँ पे इस पर सेलेक्ट कर लेंगे। ओके, सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे बैक आ जाएंगे। ओके, इस तरह बैक आने के बाद आपको मैं बता दूँ, सो इस तरह आप इसमें इस तरह इसको माइक को खोस देंगे। सो इसको इस तरह लगा लेंगे। ओके, सो इस तरह लगाने के बाद आपको मैं बता दूँ जैसे यहाँ पे कैमरा लिखा है ना, सो आप स्मार्टफोन से बना रहे हो वीडियो तो स्मार्टफोन पे कर लोगे, यहाँ पे कैमरा से बना रहे हो तो कैमरा पे। सो ओके गाइस मैं आपको चलिए सुना देता हूँ कि इसकी वॉइस कैसी है। सो गाइस मैंने भी इस तरह के कुछ सो गाइस मैंने भी इस तरह का उपयोग सो गाइस मैंने भी इस तरह किया था। सो गाइस मैंने भी इस तरह किया था, सो मेरी भी नॉइज रिमूव हो गई है। तो चलते हैं गाइस इसको हम सुना देते हैं आपको। सो ओके गाइस मैंने भी सो गाइस इस तरह का सो गाइस मैंने भी इस तरह किया है। सो गाइस इसीलिए मेरी भी बोया M1 माइक की नॉइज है जो बिल्कुल रिमूव हो गई। सो गाइस चलते हैं इसको हम सुना देते हैं आपको कि इसकी नॉइज कैसे रिमूव हो जाती है। सो ओके गाइस सो चलते हैं इसकी नॉइज अभी हम रिमूव करके आपको बताते हैं। सो गाइस इसमें मैंने सारा सेटिंग कर रखा है, सो आपको वीडियो सुना देते हैं। सो ओके गाइस जैसे इस तरह इसको खोस देंगे इसमें। सो इसको खोसने के बाद आपको बता दूं कि इस तरह जैसे वीडियो भी बन रहा है। ओके गाइस सो मैंने भी इस तरह किया तो जाके मेरी माइक सो गाइस मेरी माइक में बहुत ज़्यादा नॉइज़ प्रॉब्लम आ रही थी। सो गाइस मैंने भी इस तरह किया तो जाकर मेरी नॉइज़ प्रॉब्लम सॉल्व हो गई। सो गाइस आप भी इस तरह करिएगा, यदि आपकी नॉइज़ प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होगी तो आप हमें कमेंट करिएगा। सो गाइस मैं आपको नेक्स्ट वीडियो लाऊंगा, उसमें आपको बताऊंगा कोई और तरीका बताऊंगा। सो ओके गाइस जैसे आपको सुना देता हूँ, जैसे हो गया है, जैसे आप सुन सकते हैं। सो गाइस जैसे आप सुन सकते हैं यहाँ पे, जैसे आपको सुना देता हूँ। सो गाइस मैंने भी इस तरह के कुछ
नॉइज रिमूव हो गई है। सो गाइस जैसे कि आपने सुन लिया। सो गाइस यदि वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, सो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। सो इस तरह की वीडियो के साथ मैं आपके साथ दोबारा मिलता रहूँगा। सो गाइस सो चलते हैं नेक्स्ट वीडियो की ओर। सो गाइस इससे पहले छोटी सी रिक्वेस्ट है, सो गाइस ये छोटी सी रिक्वेस्ट है, सो वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, सो चैनल को सब्सक्राइब तक कर दीजिए और नेक्स्ट वीडियो के साथ आपके साथ दोबारा मिलूंगा। सो गाइस एक प्यारा सा कमेंट कर दीजिएगा, अभी देखते हैं। सो गाइस यदि आपकी भी नॉइज रिमूव हो गई है सो आप हमें कमेंट करिएगा। सो गाइस यदि आपकी भी माइक की नॉइज रिमूव हो गई है तो आप हमें कमेंट करके बताइएगा। सो ओके गाइस सो एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, सो आप चैनल पर नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, सो वीडियो को लाइक कर दीजिए। फिर चलते हैं नेक्स्ट वीडियो की ओर। ओके।